मम्मी ये क्या तरीका है किसी कमरे में आने का है? हम आपके कमरे में ऐसे घुसते हैं जो आप हमारे कमरे घुसी चली आ रही हो? नहीं पापा जी। यहाँ से क्या लेके आया? बैंगलोर से मंगवाई है खास तेरे लिए। अच्छी है ना? ये कलर ज्यादा चटकीला नहीं है मम्मी के हिसाब से? अरे तेरी मम्मी भी तो चटकीली सी है। बढ़िया लग रहा है कलर है। तेरे लिए भी कुछ लेके आया हूँ, ले। चाय पत्ती तूने तो कहा था चाय पत्ती खत्म होगी, पापा चाय पत्ती लेके आना। मैं ले आया। अब फटाफट कड़क सी चाय बना दे, इतने गार्डन में बैठे हैं। आओ जी। पापा जी आप ऐसे क्यों बैठे हो? अरे बेटा हम अपनी पुरानी यादें ताजा कर रहे हैं। हम पार्क में ऐसे ही मिला करते थे, हमने तो बहुत लाठियां भी खाई है पिछवाड़े में। आजा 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 आजा।